तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme 12X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आप अपने फ़ोन में ऑन करेंगे तो आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा आपसे फ़ोन के, तो तुरंत ठीक हो जाएगा। और भी ऐसे दो इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme 12X 5G का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको आना पड़ेगा फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो आपको मोनो ऑडियो सर्च कर देना है, देन आपको मिल जाएगा। यह सेटिंग आप सेटिंग में जाएंगे तो आप एडिशनल सेटिंग में जाकर एसेबिलिटी पर क्लिक करेंगे तो यह सेटिंग मिल जाएगा। यह सेटिंग बंद होगा आपके फ़ोन में तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका Realme 12X 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बूस्ट हो जाता है, बहुत ही बढ़ जाता है। तो इस सेटिंग को कर देना। इसको करने के बाद अब आपको बैक आना है। आपको आना अपन फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया को फुल कर देना है। बहुत बहुत ज़्यादा कभी यहीं से कम हो जाता है, आपके फ़ोन का आवाज़ बहुत ही स्लो हो जाता है, तो इसे आपको फुल करना है। अब सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग, अब आपको यहाँ पर सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन लिख देते हैं। अब आपको इस पर क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाके वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको थोड़ा सा नीचे आना है, जो सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग यहाँ पे देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ Realme 12X 5G फ़ोन का 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, ये तीनों इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।